हम हसरतों के सिक्के लेकर खुशियां खरीदने निकले थे, जिंदगी के पहली दहलीज पे जिम्मेदारियों ने लूट लिया। आप सब लोग, हसरत मतलब होती है इच्छाएं। हम हसरतों के सिक्के लेके खुशियां खरीदने निकले थे। आप लोग को यही लगता है कि आपकी हसरत क्या है? एक नौकरी होगा, जिंदगी बहुत अच्छी होगी, क्या खुशहाल होगा। तो हसरतों के सिक्के लेके खुशियां खरीदने निकले थे। जैसे नौकरी होगा ना, तो जिंदगी के पहली ही दहलीज पे, यानी नौकरी मिलते ही जिम्मेदारियों ने लूट लिया। घर बनाना है, बाप का कर्जा चुकाना है, बहन की शादी करनी है, सब देखना है, सब लूट के रद्द कर देगा। और ये यकीन रखिएगा, आज से 10 साल बाद आपको ये बात याद आएगी।